नमस्कार दोस्तों, तो ये है हमारा सेट वन प्लस का CE3 लाइट और इसका हमें फ़ोल्डर बदलना है। अभी हम इसको ओपन कर चुके हैं, इसका फ़ोल्डर भी ला चुके हैं। ये पहले का फ़ोल्डर है जो ख़राब हो चुका है। ओके दोस्तों, इसका ये बैक पैनल के साथ जो लगा रहता है बॉडी, और हम लोग इसको रिपेयर करेंगे और इसको फुल एंड फाइनल करने के बाद आपको हम दिखाते हैं कि इसका डिस्प्ले ऑन होता है तो कैसा दिखता है। ओके दोस्तों।